In the previous lecture, I ended it with one question. In front of you, this structure is showing an endosperm. So what kind of endosperm? We have already learned three types of endosperm, right? One is the nuclear, cellular and the helobial type. So jo aapke samne hai, what do you think, which one is this? Because there is a vacuole-like structure, yes? And then there is nuclear. So I got the answer from many children, nuclear. So don't confuse yourself, it is the nuclear endosperm that's available right in front. But by the time this comes to an end for a minute, so the endosperm is clear. Jo endosperm ka region hai, hum jab last diagram dekhte hain, this is the last diagram. Can we find endosperm here? Only what we see is the brown color seed coat. Sirf seed coat bacha hai, baki sab jo space hai wo sab embryo ne, developed embryo ne le liya hai. So there is no endosperm left. Whatever endosperm was there, that has been consumed by the developing embryo. So it is over, right? There is no endosperm. So these kinds of seed are called as non-endospermic, or we can say ex-albuminous. You can write it down. Ex-albuminous. N-O-U-S. So write down. Endosperm disappears in mature seed forming. So this is that kind of seed. Okay. Forming seed which is non-endospermic or ex-albuminous. We have already started with post-fertilization stages, right? So post-fertilization mein sabse pehle humne bola endosperm ka banna. Jab endosperm ban raha hota hai, endosperm is there for developing embryo, right? So ye jo embryo hai, iske nourishment ke liye endosperm banta hai. So hum logon ne padha tha, किस ऑर्डर में पहले एंडोस्पर्म डेवलप होता है कि पहले एम्ब्रियो डेवलप होता है? पहले एंडोस्पर्म डेवलप होता है एंड देन द एम्ब्रियो ग्रोज एंड यू नो डेवलप्स. सो वी आर टॉकिंग अबाउट टू टाइप्स ऑफ सीड दैट वी गेट. वन सीड विच डज नॉट हैव, फॉर एग्जाम्पल दिस वन, जिसके अंदर एंडोस्पर्म बचता नहीं है, क्योंकि जो एम्ब्रियो डेवलप हो रहा होता है वो फिनिश कर लेता है वो जो न्यूट्रिएंट उसको चाहिए होता है फ्रॉम द एंडोस्पर्म. सो स्लोली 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 बाय द टाइम, दिस इज द एंड टाइम, एंडोस्पर्म डिसअपियर्स. सो दिस काइंड ऑफ सीड वेर इन एंडोस्पर्म डिसअपियर्स, यू आर गोइंग टू राइट डाउन, डिफाइन सर्टन टर्मिनोलॉजीज एज अ क्वेश्चन एंड यू विल बी राइटिंग वन एज नॉन एंडोस्पर्मिक और एक्स एल्ब्यूमिनस seeds. Two types of seeds are there, okay, wherein we'll go to the next diagram. In this diagram, this is the diagram, jo pehla wala diagram tha uska example hai P. So non-endospermic, or we can say non-endospermic or ex-albinous ka example hai P ya bean, right? But मेज अगर हम देखेंगे, ये मोनोकॉट स्ट्रक्चर है, इसके अंदर यू कैन सी देर इज एंडोस्पर्म, राइट? एंडोस्पर्म इज विजिबल, क्योंकि जो ग्रोइंग एम्ब्रियो था उसने एंडोस्पर्म को फिनिश नहीं किया, एंडोस्पर्म इज स्टिल देयर. सो दिस काइंड ऑफ सीड इज कॉल्ड एज एंडोस्पर्मिक सीड और एल्ब्यूमिनस. व्हाट इज इट? You write down albuminous. Opposite to albuminous is ex-albuminous, no endosperm. When endosperm is there, that seed is called endospermic seed. When endosperm is not there, you call it as non-endospermic seed. Example for endospermic seed, it is coconut and maize. Whereas non-endospermic, the example is pea and bean. So
आई नो वी वर डिस्कसिंग दिस अलॉन्ग विद द एम्ब्रियो डेवलपमेंट. सो इफ़ यू आर ऑन पेज नंबर, गो टू पेज नंबर 13. पेज नंबर 13 यू हैव टू राइट फ्रॉम हियर टू टाइप्स ऑफ सीड, एंडोस्पर्म. ये है फर्स्ट, एंडोस्पर्म रिमेन्स विजिबल and fills the greater part of the seed. It's called as albuminous or endospermic. Example, castor, coconut. Lekin jab embryo absorbs the food aur pura endosperm khatam ho jata hai till the time the developmental complete ho jata hai embryo ka, to jo seed milta hai, matlab pea mein, it is non-endospermic. Okay? So, we are studying dicot embryo which is non-endospermic. So now let's learn how to draw this develop. Next question, what you will be writing, draw the structure of dicot embryo development. Draw the structure of dicot embryo development. So the first structure will be this A. Then second structure is two-celled structure, right? And the third structure, let's see this third structure carefully. Jo third structure hai, matlab wahan pe likha hai B, B dash, B1 likha hai, right? B1. So, we are not going to talk much about the structure for a minute. If I'm going to discuss, ये डायग्राम और क्लियर है. यू कैन ड्रॉ दिस डायग्राम. फर्स्ट इज़ द जाइगोट. जाइगोट हैपन्स व्हेन द फर्टिलाइजेशन हैपन्स. आफ्टर जाइगोट डिवाइड्स इट इज़ कॉल्ड एज प्रो एम्ब्रियो स्टेज. दिस हैज़ गॉट टू सेल्स, सो वी कॉल इट एज टू सेल स्टेज. लेकिन इस टू सेल स्टेज में एक बड़ा होता है और एक छोटा होता है, राइट? द बिगर वन इज कॉल्ड द बेसल सेल एंड द स्मॉलर वन इज़ द टर्मिनल सेल. टर्मिनल सेल होता है हमारा एम्ब्रियो का प्रॉपर डेवलपमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल. इट्स द बेसिक एम्ब्रियो. प्रो एम्ब्रियो से नेक्स्ट, नेक्स्ट इज फोर सेल स्टेज. नाउ व्हाट डू यू मीन बाय फोर सेल स्टेज? मतलब आपके टेक्स्ट बुक में जो बी वन स्टेज है वो है फोर सेल. बट फोर सेल का मतलब ये नहीं है वन टू थ्री फोर. दिस इज नॉट व्हाट इट सेज. यहाँ पे जो बेसल सेल है उसके अंदर ट्रांसवर्स डिविजन हुआ था, राइट? So that is why you can see this structure. But four cell, we are talking about this structure. Abhi hum filal sirf is embryo ke structure ke. Four celled. It is because one here, two here, aapke saamne only what all visible? Ek ye visible hai, ek ye visible hai. To aapko lagega two hai. Nahin, iske peeche bhi ek aur cell hai. So three is there at the back end and four is also there at the back end. So, सामने से you can only see two over here, right? Here what you can see only two, but it is four cell stage. Let's see the next diagram. That is the C diagram of the textbook. Here, this one. If you see this structure, this is the embryo. ये था प्रो एम्ब्रियो, ये था प्रो एम्ब्रियो, बट अब ये है एम्ब्रियो. मतलब वी आर टॉकिंग अबाउट दिस बल्ब लाइक स्ट्रक्चर. ओके, तो अगर कोई पूछेगा बेसल सेल के साथ व्हाट हैपेंड टू द बेसल सेल, तो बेसल सेल यू हैव टू ड्रॉ द बेसल सेल लाइक दिस बिकॉज इसके अंदर ट्रांसफर्स डिविजन हुआ है, सस्पेंसर बने हैं. Suspensor that suspends the embryo into this endospermic region, right? Now we are going to talk about only the embryo part, this part. So ye jo cell stage hai, ab aap count karo how many cells you can see here. You can see four cell, but this is eight cell stage. It's called as octant. एट सेल, सामने फोर है और पीछे फोर है, सो इट इज़ द एट सेल स्टेज. ओके, एंड व्हाट ऑल आर द थिंग्स यू हैव टू लर्न? जो यहाँ पे इफ आई एम गोइंग टू ड्रॉ दिस डायग्राम,
दिस इज़ हाउ द 8 सेल स्ट्रक्चर इज़ देयर. दिस इज़ द एम्ब्रियो. आफ्टर दिस एम्ब्रियो यू कैन सी वन स्ट्रक्चर हियर, राइट, जिसको एच दिया हुआ है नाम. वॉट इज़ दिस एच? एच स्टैंड्स फॉर हाइपोफाइसिस. हाइपोफाइसिस इज़ द लास्ट सेल ऑफ द सस्पेंसर. लास्ट सेल ऑफ द सस्पेंसर. दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज ये जो हाइपोफाइसिस है आगे जाके रूट कैप, रूट टिप एंड रूट बनता है, राइट. एंड दिस हाइपोफाइसिस इज गोइंग टू डिवाइड, बट राइट नाउ वी आर जस्ट अंडरस्टैंडिंग द एम्ब्रियो. अब ये जो एम्ब्रियो एट, अभी कौन से स्टेज में? 8 सेल, मतलब ये जो आपका डायग्राम है सी, इट इज़ 8 सेल. बट इन डी, डी में क्या हो रहा है यहाँ पे इन्होंने इतना क्लियर नहीं दिया. डायग्राम सिर्फ आपको ऐसे दिखेगा, राइट. एक्चुअल में क्या होता है, 8 विल कन्वर्ट इनटू 16. हाउ इज़ इट कन्वर्टिंग इटसेल्फ इनटू 16? देर इज डिविजन लाइक दिस. It's called as anticlinal division, which is not there in the textbook. So there would be tires forming. जब एक cell divide हो जाता है upper end में, so this embryo will be now 16 cell structure. And this division continues and continues when we see here. आपको यहाँ पर दिख रहा है, यहाँ के diagram में देखो, embryo का जो हार्ट शेप स्ट्रक्चर है दैट इज हियर. सी वॉट इज हैपनिंग, दिस रीजन एंड दिस रीजन इज ग्रोइंग. पहले क्या था? ग्लोब्यूलर स्ट्रक्चर था 16 सेल में. नाउ 16 हैज बीन अगेन मल्टीपल, सो इट्स अ काइंड ऑफ माइटोटिक डिविजन दैट्स हैपनिंग ओवर हियर. विथ कंटिन्यूस माइटोसिस हैपनिंग द ग्रोथ हैपन्स. यहाँ पे ये ऐसे ग्रो होता जाएगा, लेकिन हमारे पास जो एरिया है इट इज़ अ स्मॉल एरिया, राइट, बट स्टिल इट हैज़ टू ग्रो. हाउ विल इट ग्रो? इट विल बेंड इटसेल्फ. सो बेंडिंग विल हैपन, सो द स्ट्रक्चर विल बी लाइक दिस, फॉर्मिंग हॉर्स शू शेप, राइट. This is the horseshoe shaped structure. Bending happens because of lack of space inside. So here you can see this grows and then afterwards this bends. And iske andar aapko yahan pe 1 and 2. What are they? These are the cotyledons. Now what are the cotyledons? So if you have at home kabuli chana, you can actually put it in water for one night, and in the morning when you open it, you can easily see ek patli si parat hoti hai, there is a thin lining, and this thin lining if removed you can divide into two part in the chana. That two part is called cotyledons, right. So it is a dicot, and you can see here there is a small structure. The tip part is the radicle. This is the cotyledon. So dicot is clear to everybody. Dicot means when there are two cotyledons in an embryo, that's dicot. So we are learning the development of dicot embryo. So I think now you can easily draw these diagram. First thing you will be able to draw is A, जो कि zygote stage है, oospore बोलते हैं. Then B आप बना सकते हो, जिसको हम बोलेंगे two-celled pro-embryo. Then B1 जो कि four-cell stage है. यहाँ पर दिख रहा आपको सिर्फ दो ही cell है, लेकिन उसके पीछे भी दो है, so it is four-cell stage. And then C next is this one, 1, 2, 3, 4. यहाँ पे इट इज़ द ग्लोब्यूल, और वी कैन से नॉब लाइक स्ट्रक्चर. दिस एम्ब्रियो इज़ ग्लोब्यूलर राउंड. फोर सेल दिख रहे हैं, लेकिन एट द बैक यू हैव फोर मोर, सो इट इज़ 8 सेल स्टेज. एंड इसके साथ साथ जो नीचे का बेजल सेल है वो भी डेवलप हो रहा है. कैसा डिवीजन हो रहा है उसके अंदर? ट्रांसवर्स डिवीजन. व्हेन देयर इज़ अ ट्रांसवर्स डिवीजन,
दैट ग्रोज, दैट मेक्स द बेजल सेल ऑल्सो डेवलप. तो बेजल सेल का जो सबसे लास्ट वाला सेल है उसको हम बोलेंगे हाइपोफाइसिस, जो आगे जाके रूट है, रूट कैप रूट बनाता है. ओके, एंड सस्पेंसर सेल्स आर इंक्रीजिंग बिकॉज दे विल गो टिल व्हाट, 6 to 10 सेल, उससे ज़्यादा नहीं. हाँ, 6 to 10 सेल होते हैं. एंड द पर्पज ऑफ सस्पेंसर इज टू पुश दिस एम्ब्रियो इन टू दिस एंडोस्पर्म रीजन सो दैट नरिशमेंट कैन हैपन. एंड जो सबसे नीचे वाला सेल है, ये आपके टेक्स्ट बुक में शायद नहीं है, बट फॉर योर नॉलेज यू शुड बी नोइंग, दिस इज हॉस्टोरियल सेल फॉर दोज चिल्ड्रन हु आर एक्चुअली ओके. हॉस्टोरियम दिया हुआ है टेक्स्ट बुक में, आई विल शो यू. यहाँ पे देखो पेज नंबर 12 में देखो, हॉस्टोरियम दिया हुआ है. हॉस्टोरियम इज अ वर्ड दैट सेज सकर सेल. यू मस्ट हैव लर्नड इन 11th स्टैंडर्ड मॉर्फोलॉजी वाले चैप्टर में देयर वर सम रूट्स, दे वर हॉस्टोरियल इन नेचर. सो दे, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ दिस स्ट्रक्चर, मतलब ये जो नीचे वाला जो सेल है, यहाँ का जो सेल है, ये करता क्या है? इट इज एक्चुअली हेल्पिंग द एम्ब्रियो ग्रो बाय अब्सॉर्बिंग न्यूट्रिएंट फ्रॉम दिस होल एंडोस्पर्म रीजन. ओके, एंड हॉस्टोरियम एक और बारी देखते हैं. व्हाट इज हॉस्टोरियम? द फर्स्ट सेल ऑफ सस्पेंसर. तो फर्स्ट मतलब इफ यू आर ड्रॉइंग बेसल सेल, दिस इज द फर्स्ट सेल. और लास्ट सेल को हम क्या बोलेंगे? हाइपोफाइसिस, एच. और सबसे लास्ट को हम बोलेंगे हॉस्टोरियम. ओके, दैट इज़ नॉट देयर फॉर लेबलिंग, यू डोंट हैव टू वरी, बट फॉर दोज हु पीपल आर गोइंग टू गिव नीट एंड ऑल, फॉर देम दिस इज़ गोइंग टू बी एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन. बहुत क्वेश्चन आते हैं बोर्ड में, इसका डायग्राम आता है डायरेक्ट, ड्रॉ द डेवलपमेंट ऑफ डाइकोट एम्ब्रियो. सो आई थिंक यू आर क्लियर. देन यू शुड बी ड्रॉइंग द फोर्थ डायग्राम, this one, then fifth diagram would be this showing the endosperm also along with endosperm, nuclear endosperm. अब सिर्फ heart shaped structure दिखाया है इन्होंने, क्योंकि अब ये 860 after the 2 cell it was 4 cell, then 4 cell के बाद it was 8 cell, after 8 cell it was 16 cell structure, and now it is growing. And the growth happens in such a way that it's forming a heart-shaped structure. Then cotyledons develop. Then cotyledons bend down. Next diagram. You can easily draw these diagrams. Okay? So, you can draw 4, 5, 6 diagram. Then the 7, 8. RC ka matlab hai root cap. Okay? They're showing you the position jo aapka root cap. Okay, one more important thing. ये जो कॉटलिडन्स हो रहे हैं, अभी अगर ऐसे बनाएंगे हम लोग कॉटलिडन्स, ओके, इसका ये जो टिप रीजन है, ये हार्ट का जो सेंटर का, ये दिस रीजन, ओके, दिस रीजन, दिस इज गोइंग टू फॉर्म इनटू प्लिम्यूल. ओके, दिस इज इम्पॉर्टेंट. प्लिम्यूल रीजन बनता है, यहाँ से प्लिम्यूल जनरेट, यहाँ के सेल से प्लिम्यूल जनरेट होता है, मतलब इसका लोकेशन ये है. और अगर हम जी डायग्राम में देखेंगे, इसका लोकेशन ये है, राइट? व्हाट आई एम शोइंग इन ब्लू कलर, इट इज़ द प्लिम्यूल सेल्स दैट विल ग्रो इनटू प्लिम्यूल. अब द नेक्स्ट डायग्राम यू कैन ईजली ड्रॉ इज दिस स्ट्रक्चर एंडोस्पर्म के अंदर. एंडोस्पर्म तो नहीं है, ओनली देयर इज आउटर लेयर, जो कि मेरा जो डायग्राम, आई थिंक आई शोड यू दिस डायग्राम, वेट, वेयर इज दैट डायग्राम, या दिस इज द डायग्राम, दिस इज मोर क्लियर फॉर यू टू ड्रॉ. यहाँ पे देखो एंडोस्पर्म तो खत्म हो गया, सो ऑल यू हैव इज जस्ट द outer seed core. So for today, make sure you're writing question number 1, 2 types of seed, endospermic and non-endospermic with example, and second is draw the diagram of dicot embryo.